नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सावित्री। आप देख सकते हो खूबसूरत पंछी। ये खूबसूरत पंछी जो बेजुबान है, हम इंसान हैं। इंसान जो इस धरती पे जीने के लिए आए, ऐसे ये भी पक्षी जीने के लिए आए हैं। ये सृष्टि का हिस्सा हैं। ये प्यारे पंछी, ये सुंदर पंछी, ये प्यारे पंछी, मेरे प्यारे पंछी, आपके प्यारे पंछी। इंसान होने के नाते हमारा फर्ज है, कर्तव्य है इन पंछियों की रक्षा करें। इन बेजुबान पंछियों के लिए सावित्री ने अपनी आवाज़ दी है। आप जहाँ कहीं भी हो, इन प्यारे पंछियों का ख्याल रखें। ये सृष्टि का हिस्सा हैं, ये सृष्टि का हिस्सा हैं। ये प्यारे पंछी, ये सुंदर पंछी, आप देख सकते हैं इन प्यारे पंछियों को, बेजुबान पंछियों को, जो 2 वक्त के लिए रोटी के लिए संघर्ष करते हैं। मेरे सुंदर पंछी अपने परिवार के लिए ये भी जीना चाहते हैं, उनके लिए कुछ करना चाहते हैं, उन्हें 2 वक्त की रोटी देना चाहते हैं। ये प्यारे सृष्टि का हिस्सा हैं, ये सुंदर पंछी, आप देख सकते हैं। हर हर महादेव, हर हर महादेव।